ਅਸਿਕਾਲ ਜੀ ਨਿਊਜ਼ ਏਸ਼ੀਆ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਮੈਂ ਹਾਂ ਕੁਲਵੰਤ ਸਿੰਘ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਖੜੇ ਹਾਂ ਪਲੌਂਡ ਕਲਾਂ ਮਲੇਰਕੋਟਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਮਾਤਾ ਮਨਜੀਤ ਕੌਰ ਜੀ ਦੀ ਕੁਟਿਆ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੈ ਤੇ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਡਾਕਟਰ ਵਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਭੁੱਲਰ ਹੁਣਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਸੈਮੀਨਾਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਹੈਲਥ ਸੈਮੀਨਾਰ। ਇਸ ਸੈਮੀਨਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸੰਗਤ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਬੈਠੀ ਸੀ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੜੇ ਨੇੜੇ ਹੋ ਕੇ ਦੇਖਿਆ ਹੈਗਾ। ਬੜੇ ਇੱਕ ਮਨ ਇੱਕ ਚਿੱਤ ਹੋ ਕੇ ਇਕਾਗਰਤਾ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਈ ਘੰਟੇ ਬੈਠ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਸੁਣਿਆ ਹੈ। ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਵੈਸੇ ਜੇਕਰ ਫਿਲਮ ਵੀ ਕੋਈ ਦੇਖਣ ਜਾਂਦਾ ਤਾਂ ਵੀ ਇੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਬੈਠਣਾ ਔਖਾ ਹੁੰਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਇੱਥੇ ਹੈਲਥ ਸੈਮੀਨਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਗਿਆਨ ਹਾਸਲ ਕਰਨ ਦੀ ਲਾਲਸਾ ਇੰਨੀ ਕਿਵੇਂ ਹੈ, ਕਿਵੇਂ ਮਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਅਤੇ ਇਹ ਚੀ ਲਾਲਸਾ ਜਾਗੀ ਹੈ ਅਤੇ ਕੀ ਇੱਥੋਂ ਹਾਸਲ ਕਰਕੇ ਜਾਣ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਅਤੇ ਕੀ ਫੀਸ ਦੇ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਆਏ ਕੁਝ ਮਹਿਮਾਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਜੀ? ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਮਨਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ। ਮਨਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਇੱਥੇ ਆਏ ਹੋ ਕੁਝ ਖਾਸ ਮਕਸਦ? ਖਾਸ ਮਕਸਦ ਇਹ ਹੈ ਜੀ ਵੀ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੈਂਪ ਲੱਗਿਆ ਸੀਗਾ ਮੇਰੇ ਮਾਮਾ ਜੀ ਦੇ ਘਰ ਖੰਨੇ, ਹਰਮੀਤ ਸਿੰਘ ਔਜਲਾ ਦੇ ਘਰ, ਅਤੇ ਉਦੋਂ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਕਾਰਨ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਿਆ, ਮੈਂ ਮਿਸ ਕਰ ਗਿਆ ਅਤੇ ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਸੀ ਬਹੁਤ, ਹੈ ਨਾ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੀ ਵੀ ਅਸਲ 'ਚ ਜਾਂ ਮੈਂ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੀ ਵੀ ਹੈਗਾ ਕੀ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹਾਂ ਡਾਕਟਰਾਂ ਤੋਂ। ਵੈਸੇ ਮੈਂ ਫਿੱਟ ਹਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਘਰਾਂ 'ਚ ਹਰ ਇੱਕ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਉਹੀ ਕੁਛ ਦੇਖਣ ਇੱਥੇ ਆਇਆ ਸੀ ਅਤੇ ਜੋ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਦੇਖਿਆ ਸੁਣਿਆ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗਿਆ, ਇੱਥੋਂ ਉੱਠ ਕੇ ਜਾਣ ਦਾ ਮਨ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਸੀਗਾ ਅਤੇ ਵਾਕਈ ਜੋ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਨੇ। ਬਾਕੀ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਆਪਣੇ ਆਪ 'ਚ ਇੰਪਲੀਮੈਂਟ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਹੀ ਪਤਾ ਲੱਗੂਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਕਿਸੇ 'ਤੇ ਯਕੀਨ ਕਰਨਾ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੁੰਦਾ। ਵੈਸੇ ਮੇਰੇ ਮਾਮੀ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇੰਪਲੀਮੈਂਟ ਕਰੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਫਾਇਦਾ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਬਾਕੀ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਅਪਣਾਊਂਗਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਇਹਦਾ ਅੱਗੇ ਰਿਜ਼ਲਟ ਨੇ ਉਹ ਮੈਂ ਉਦੋਂ ਦੱਸ ਸਕਦਾ। ਵੈਸੇ ਜੋ ਗੱਲਾਂ ਨੇ ਸਾਡੀ ਹੈਲਥ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜੋ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ, ਅੱਜ ਦੇ ਟਾਈਮ 'ਚ ਚੀਜ਼ਾਂ ਅਪਣਾਉਣੀਆਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਪੈਸਾ ਹਰ ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਐਕਸਟਰਾ ਪੈਸਾ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਮਾਉਂਦਾ, ਪੈਸਾ ਤਾਂ ਬੰਦਾ ਉਨਾ ਕੀ ਕਮਾ ਰਿਹਾ ਜਿੰਨੀ ਕੁ ਉਹਦੀ ਘਰੇ ਨਹੀਂ ਜ਼ਰੂਰਤਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਉੱਪਰੋਂ ਦਵਾਈਆਂ ਦਾ ਖਰਚ ਜਾਂ ਉਹ ਬੰਦੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਸੋ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗਿਆ, ਜੇ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਰਿਜ਼ਲਟ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਹੋਏ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਹਾਂ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ। ਮਨਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਮੇਰੇ ਮਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬਹੁਤ ਲਾਲਸਾ ਸੀਗੀ ਕਿ ਮੈਂ ਸੈਮੀਨਾਰ ਆ ਕੇ ਅਟੈਂਡ ਕਰਾਂ, ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਮਿਸ ਕਰ ਗਏ, ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ 'ਚ ਅਕਤੂਬਰ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗਿਆ ਸੀਗਾ, ਖੰਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗਿਆ ਸੀਗਾ, ਮੈਂ ਵੀ ਉਹ ਸੈਮੀਨਾਰ ਅਟੈਂਡ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਮੇਰੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾਲਸਾ ਸੀਗੀ। ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਇਹ ਕਈ ਘੰਟੇ ਬੈਠ ਕੇ ਸਾਰਾ ਵਿਚਾਰ ਚਰਚਾ ਸੁਣੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਕਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਹਾਸਲ ਕਰਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ? ਦੇਖੋ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਹਾਸਲ ਸਭ ਤੋਂ ਵਧੀਆ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਖਾਣ ਦਾ ਢੰਗ ਦੱਸਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਖਾਣਾ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਹੀ ਖਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਉਹਨੂੰ ਖਾਣ ਦਾ ਢੰਗ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸਹੀ ਢੰਗ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਵੇਂ ਅੱਜ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਆਪਾਂ ਖਾਣੇ ਨਾਲ ਚਾਹ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਪਾਣੀ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਆਪਾਂ ਖਾਣਾ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦੇ, ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ ਆਮ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਲੱਸੀ ਬਿਨਾਂ ਤਾਂ ਰੋਟੀ ਖਾਂਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਸਵੇਰੇ। ਸੋ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਖਾਣਾ ਅਤੇ ਉਦੋਂ ਆਪਾਂ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਪੀਣਾ, ਜੇ ਪਾਣੀ ਪੀਂਦੇ ਤਾਂ ਪਾਚਨ ਕਿਰਿਆ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਸੋ ਉਹ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਗੱਲ ਆ, ਉਹ ਹਰ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਜਾਂ ਕੋਈ ਡਾਕਟਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦੱਸਦਾ, ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਖਾਣ ਦੇ ਢੰਗ ਬਾਰੇ ਕੀ ਖਾਣਾ ਅਤੇ ਕਿਵੇਂ ਦਾ ਖਾਣਾ ਅਤੇ ਕਿਵੇਂ ਦੀ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਆ, ਜੋ ਸਾਡੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨੇ ਉਹ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਉਹ ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਟਾਈਮ ਵੀ ਕੰਜ਼ਿਊਮ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀਆਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਕੇ ਸਾਰ ਦਿੰਦੇ, ਬਹਾਨਾ ਲਾਉਂਦੇ ਵੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਟਾਈਮ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਬਿਜ਼ੀ ਹਾਂ ਜਾਂ ਮੈਂ ਉਹ, ਇਹ ਤਾਂ ਕੋਈ ਟਾਈਮ ਵਾਲੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀਆਂ, ਇਹ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਨੇ ਖਾਣਾ ਤਾਂ ਖਾਣਾ ਹੀ ਹਰ ਟਾਈਮ, ਠੀਕ ਆ ਉਹਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਚੰਗੇ ਢੰਗ ਨਾਲ ਖਾਧਾ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਹੁੰਦਾ? ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਮਝਦਾ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਗੱਲ ਹੈ ਜੀ, ਇਹ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸੇਧ ਦਿੰਦੀ ਆ ਸਾਡੇ ਸਮਾਜ ਨੂੰ, ਇਹ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਕਰ ਹੀ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਜੇ ਕੁਛ ਹੋਰ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਤਾਂ ਇਹ ਤਾਂ ਕਰ ਹੀ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਮਾਤਾ ਮਨਜੀਤ ਕੌਰ ਨੇ ਆਪਣੇ ਧੰਨਵਾਦੀ ਜਿਹੜੇ ਭਾਸ਼ਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੁਛ ਫੀਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਵੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਏ ਹੋ ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਚਾਹਾਂਗੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਫੀਸ ਦੇ ਕੇ ਜਾਓ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਫੀਸ ਦੇਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹੋ? ਹਾਂਜੀ, ਮੈਂ ਅੱਜ ਹੀ ਸਭ ਤੋਂ ਜਿਹੜੀ ਮਾੜੀ ਚੀਜ਼ ਚਾਹ, ਮੈਂ ਅੱਜ ਹੀ ਉਹ ਛੱਡਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹਾਂ। ਵੈਸੇ ਮੈਂ ਪੀਂਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮੋਰਨਿੰਗ, ਮੈਂ ਕਦੇ ਚਾਹ ਨਹੀਂ ਪੀਂਦਾ, ਹਾਂ ਖਾਣੇ ਨਾਲ ਜਿਵੇਂ ਪਰਾਂਠੇ ਖਾਂਦੇ ਆਪਾਂ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਅੱਜ ਤੋਂ ਮੈਂ ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਹੀ ਖਾਣਾ ਪੀਣਾ ਬੰਦ ਆ, ਪਾਣੀ ਵੀ ਬੰਦ ਕਰ ਦੇਣਾ ਆਪਣੀਆਂ, ਅਤੇ ਉਹ ਚਾਹ ਮੈਂ ਬੰਦ ਕਰ ਦੂੰਗਾ। ਫੀਸ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਚਾਹ ਇੱਥੇ ਛੱਡ ਕੇ ਜਾ? ਹਾਂ, ਚਾਹ ਛੱਡ ਕੇ ਚਲਾ ਜਾਊਂਗਾ ਜੀ ਮੈਂ ਇੱਥੇ। ਅਤੇ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਮਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸਰ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਗੱਲਾਂ ਇਹ ਵਾਲੀਆਂ? ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਅਸਰ ਕੀਤਾ ਜੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਹੈਲਥ ਲਈ ਕੋਈ ਚੰਗੀ ਚੀਜ਼ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਿਨਾਂ ਫੀਸ ਤੋਂ ਮਿਲਦੀ ਹੋਵੇ, ਤੁਹਾਡਾ ਬਿਨਾਂ ਕੁਛ ਖਰਚੇ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਵੀ ਉਹ ਗੱਲਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਮਨ 'ਤੇ ਅਸਰ ਨਾ ਕਰਨ, ਫਿਰ ਤਾਂ ਇਹ ਸੁਣਨ ਵਾਲੇ 'ਤੇ ਲਾਣਤ ਆ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਦੱਸਣ ਵਾਲੇ ਦਾ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ, ਕੋਈ ਵੀ ਆ, ਕੋਈ ਵੀ ਸਾਧ ਸੰਤ ਆ, ਉਹਦਾ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਰਸਤਾ ਪੈਣਾ ਨਾ ਪੈਣਾ ਉਹ ਆਪਣਾ ਫਰਜ਼ ਆ,
हूँ जो आप नहीं पवेंगे तो वह तो फिर अपने तो लाण था उन्होंने आप किसी नहीं थोप सकते कल हूँ मैं किसी नहीं कह सकता भी मैं किसी के करके मेरी सेहत खराब होगी वंडिया गया ज्ञान सिर्फ अपने को ही रखना कि अगे भी वंडन की सलाह नहीं देखो हले तो मैं अपने आप में ही नहीं होया इन्ना कि मैं अगे बढ़ सकता हाँ जो मैं मैं ये ज्ञान चंकी तरह हो गया तो मैं जरूर कोशिश करूँगा भी कि यह ज्ञान मैं अगे वंड सकता क्योंकि ज्ञान तो वंड सैने कहें भी ज्ञान वंडन तो ही वाधा अपने को रखे तो कित ज्ञान वाधा नहीं होंगे बहुत धन्यवाद तुसी एक अजिहे स्रोते बन के इत्थे बैठे हो जिहड़ा बहुत कुछ लैके जा रहे हो तो बहुत कुछ दे के जा रहे हो तुहाड़ा बहुत बहुत मैं धन्यवाद करदा जी न्यूज़ एसी पंजाबी दा ते डॉक्टर वरिंदर सिंह भुल्लर जी का जिन्हां दे सदके सानूं अज इत्थे बहुत कुछ सीखण नूं मिलिया ते माता मनजीत कौर जी का जिन्हां ने सबब बनाया बहुत धन्यवाद जी बहुत धन्यवाद ये तो कुछ होर बंदे आप एक दो बंदे नाल होर गल करदे आं देखदे आं कि मनजिंदर सिंह जी ने तो इत्थे आए अपने विचार पेश किए किदां आए कि ढंग नाल आए एक दो बंदे नाल होर गल करदे आं देखदे आं की निकलदा मेरे नाल एक अजिही शख्सियत जिन्हां नूं मैं पहलां भी तुहाडे रूबरू करवा चुकिया अज दे सैमीनार दे विच वह भी आए हुए हैं गुरमीत सिंह औजला जी याद करो अक्तूबर 2021 का दिन जदों खन्ने दे विच सैमीनार किया गया सी औजला साहब का जन्मदिन सी ते इन्हां ने जन्मदिन सैमीनार हैल्थ सैमीनार लवा के जिहड़ा वह किया सी ज्ञान हैल्थ का सेहत का लंगर लवाया गया सी इत्थे आए ने बहुत वड्डी लालसा उदों भी सी हुण भी सी उदों की हासिल किया ते अज की हासिल कर रहे ते इक फीस की गल की सी माता जी ने कि वह फीस देने तैयार ने सत श्रीकाल जी औजला साहब तुहाडा स्वागत है जी सत श्रीकाल जी सब तो पहले मैं न्यूज़ एशिया पंजाबी का एक बार फिर धन्यवाद और इस दे नाल ही तुहाडे सारे स्रोतियां नूं नवे साल दियां बहुत बहुत मुबारक और खासकर जो फलौण दे विच अज इह प्रोग्राम माता जी ने करवाया सो मैं बड़ा उन्हां दा धन्यवाद करदा कि सानूं भी इत्थे आउण दा मौका मिलिया और एक बार फिर वरिंदर भुल्लर नूं सुणन दा मौका मिलिया और तुहाडे भी दर्शन होए हाँ जी ये गल तुहाडी बिल्कुल ठीक है कि अगर कुछ लैना है तो कुछ तो देना पवेगा सो बिना दित्या तो कुछ भी नहीं मिलता सो श्योर मेरा ख्याल भी मैं भी पब्लिक दे नाल ही हाँ कि जो पब्लिक ने अज प्रोमिस किया है सारे ने माता जी ने हाँ कुछ मैं भी दवांगा जरूर की छड़ के जा मैं मेरा ख्याल है भी अपनी जो कुछ नैगेटिव सोच या बुरी सोच उसनू अज इत्थे छड़ के कुछ पॉजिटिव नवी चीज़ लैके जा रहा हाँ हाँ वो फीस के तौर पर वो जो एक माड़ा पाठ सी जो मैं ठीक होने तो रोक रहा वो इतने छड के मैं सोचता भी एक चंगे पासे तुरन का एक होर मौका मिल रहा जो डॉक्टर भुल्लर ने अज नवी गल् सैमीनार दे विच दसियां उन्होंने उत्ते विचार वटांदरा करके अपनी सेहत लई उन्होंने नफे विच आउण लई उन्हां तों फायदा लवांगे और मेरा ख्याल है कि फिर अपना शरीर ही ठीक करके मैं किसी दूसरे को दस सकता कि मैं की फायदा होया सो मेरा तो ख्याल है शायद यही मैं तो ठीक समझेगा इस वेले अच्छा अजला साहब एक चीज़ दसो कहते हैं कि बूंद बूंद जेकर पत्थर के उत्ते भी डिगदी रहे तो उत्थे भी सुराख हो जाता इदां दे सैमीनार अटेंड करके ज्ञान दियां बूंदा जो अपने इंसानी पत्थर रूपी दिमाग के उत्ते डिगदियां ने ते की उस दे विच ज्ञान जेड़ा उस सुराख करके अंदर जाण दे विच कामयाब हो रहा है हाँ जी ये बिल्कुल देखो ज्ञान और विज्ञान दोनों चीज़ा ने अगर तुम इन्हों की खोज करते हो तो बिल्कुल तुम्हें इन्हों के फायदा होंगे और जिस तरह तुम पत्थर की गल की है कि अगर वो इस इन्नी सख्त चीज़ उत्ते भी अपनी जगह बना लेंदा है तो दिमाग तो परमात्मा का एक दिती हुई चीज़ है जो कि मेरा ख्याल है बहुत ही नरम है सो इस बदलन दे विच आपां नूं मेरा ख्याल है कोई बहुता टाइम नहीं लगता एक सोच है एक आपां नैगेटिविटी नूं छड्ड के पॉजिटिव की तरफ जाना है वो आपां सोचना है कि बुरा है जां चंगा है सो अपने दिमाग दी ही सोच है वो ज्ञान है वो ज्ञान है जां विज्ञान है वो तुसीं कित्थों हासिल करते हो पढ़ के हासिल करते हो सुन के हासिल करते हो जां जिस तरह तुहाडा न्यूज़ एशिया पंजाबी दे रहा है प्रोग्राम डॉक्टर साहब दे उन्होंने सुन के तुसी बार बार सुन के उन्होंने विचों कुछ लभ सकते हो सो जरूर अपने दिमाग दे विच भी वो पत्थर वाली गल है जो बहुत जल्दी वो असर हो जाएगा इस विच कोई शक नहीं बहुत धन्यवाद जी तुसी समा दिता साढ़े दर्शकों के नाल अपने विचार साझे किए बहुत बहुत धन्यवाद ओके जी बहुत बहुत धन्यवाद न्यूज़ एशिया पंजाबी का धन्यवाद सारे का शुक्रिया जी तो हूँ आप गल करते हैं सैमीनार जिन्होंने इतने अरेंज करवाया फिर आप डॉक्टर वरिंदर सिंह भुल्लर उन्होंने भी जानते हैं उन्होंने तो भी जानते हैं भी इतने आके
स्रोते तो इतने आए कि वो इतने कुछ लैन आए सी डॉक्टर भुल्लर वालों कुछ ज्ञान वंडिया गया कि उन्होंने वंड के कुछ संतुष्टि हुई है या फिर इदा लगे भी यार उरे आके भी उही हालात हो जो पहला बोल गए तो बोल गए आओ देखते हैं। मेरे नाल ने माता मनजीत कौर जी फलौंड पिंड दे विच आपां हैगे आ मलेरकोटला जिले दे विच हुणे हुणे ताज़ा ताज़ा जिला बनया उत्थे उस धरती दे उत्ते आपां आए। माता मनजीत कौर जी ने डॉक्टर वरिंदर सिंह भुल्लर होना दा सैमीनार करवाया पिछे की सोच है क्योंकि इन्हां नूं मैं अलग अलग जगह दे उत्ते डॉक्टर वरिंदर सिंह भुल्लर होणा दे जिथे सैमीनार उत्थे अटेंड करदे आ देखिया उत्थे आपां अमृतसर गए सी उत्थे भी लुधियाणे भी देखिया इन्हां नूं खन्ने भी देखिया सी आपां इन्हां नूं लेकिन अज्ज हौली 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 करदे करदे अज्ज अपने घरे लिया डॉक्टर वरिंदर सिंह भुल्लर नूं। किसी नूं ज्ञान रूपी लंगर लवाउण लई आपां पहलां लंगर लैण जाइए उत्थे फिर आके इत्थे आप लवाइए इहदे पिछे दी की सोच आ आपां जाणदे आ। तुहाडा स्वागत है माता जी तुहाडा। हाँ जी बहुत बहुत स्वागत है तुहाडा वी न्यू एशिया पंजाबी चैनल का और इस चैनल नूं सुण रहे सारे दर्शकों नूं मेरी प्यार भरी सत श्री अकाल। मेरे वल्लों वी सत श्री अकाल जी। माता जी मैं तुहानूं अलग अलग जगह से देखिया हर जगह से तुसी बड़े एक मन एक चित हो के तुसी सुनदे भी हो तो अज जिस तरह की तुसी बेनती संगत नूं कीती है भी आए हो सैमीनार लवाया है तो चाहते हाँ कि इतने कुछ ना कुछ छड के जाओ फीस के रूप के समझ लो तो भावें जो मर्जी समझ लो फीस यही है भी अपनी एक बुराई इतने छड़ जाओ की सोच की है की सोच लैके तुसी यह ची अक जिहड़े अखर बोले ने यह जो लाइना बोलिया ने पिछे बहुत वड्डा दर्द नज़र आ रहा पब्लिकली दर्द अपने लिए नहीं पब्लिकली दर्द नज़र आ। हाँ जी मैनू शुरू तो आदत है कि मैं जदों भी किसी बीमार नूं देखदी हाँ तो मैं बेचैन हो जाती हाँ तो मेरी कोशिश होंदी है भी चाहे कोई गरीब आ नहीं भी अफोर्ड कर सकता तो मैं उन्होंने किसी ऐसी जगह पर पहुँचावा जिथे वह तंदुरुस्त हो सकन। बड़े दे चेहरे उदास होंगे ने किसी को पैसा नहीं होंदा तो मैं अक्सर किसी न किसी डॉक्टर को लिजाती रहनी हाँ पर मैं कोई इदा का सैटिस्फैक्शन कोई वह नहीं मिलता जिद मैं उन्होंने ट्रीटमेंट तो खुश रहा इस करके मैनू एरोवैदा नेचरपैथी ये बहुत पसंद आई। दूसरी गल वड्डी गल मैं ये कहूँगी कि नहीं कि मैं तुहाडे मूँह ते कहनी हाँ जिंदा दे लोगों नू तुसी मिलांदे हो मैं इस गल दी बहुत शुक्रगुजार हाँ तुहाडी तुहाडे थ्रू मैं ऐसे ऐसे डॉक्टर साहबान जिहड़े कि संत सरूप लगते हैं मैं उन्होंने गल्लां सुनियां लगातार सुनदी आ रही हूँ क्योंकि मेरी सीखण की बहुत कोशिश रहिंदी है तो फिर मेरा लगता हुंदा कि मैं इस नू इंप्लीमेंट करा जिहड़े नहीं कर सकते मैं उन्होंने घर घर जाके भी दसा तो मेरी कोशिश रहती मैं जिते भी कितने जाती हूँ सफ़र भी करती हूँ अगर मैंने कोई बीमार दिखता तो मैं उन्होंने उत्थे तक पहुँचाने की भी कोशिश करती हाँ तो डॉक्टर भुल्लर साहब नाल मैं पिछले 5-6 महीने तो जुड़ी हाँ तो मैं इन्हों का बहुत अच्छा लग्या तो जो पेशेंट इन्हों को आए वो ठीक भी होए ने उन्होंने रिजल्ट भी आए हैं तो फिर मेरा मन से कि एक बार मैं इन्हों इतने बुलाव जी जनता उत्थे नहीं पहुँच सकती वो सुन सकन तो कुछ लाह लै सकन। फीस मंगण के पिछे की सोच सी भी एक हुंदा चल सुन लिया कर लिया अपनी मर्जी नाल बंदा चला गया लेकिन एक बुराई इत्थे छड़ जो इहदे पिछे दी की इहदे पिछे सोच ये है कि जदों भी किसी नूं कोई चीज़ फ्री मिलती है उहदी कीमत नहीं जानदा ता उसनू अणगौलिया कर देंगे तो ये अक्सर मेरे ना हुंदा रहिंदा कि मैं जदों भी किसी पेशेंट का ट्रीटमेंट करवानी हाँ अगर उन्होंने मैं कुछ इदा का छड़न लई कहनी है कि तुसी कुछ इदा दी चीज़ा खानिया बंद कर दो तो उहदे लई तैयार नहीं होंदे तो फिर थोड़ा कितने ना कितने मन च लगता भी कितने कमी है ये भी ये चीज़ की कदर नहीं करते तो मैं फिर हुंदा कि ये नहीं कि पैसे की फीस आ तुसी कुछ तो ये करो तुहाडे वल्लों कोई एफर्ट तो होना चाहिए है ना धक्के नाल तो आप किसी पानी भी नहीं पिला सकते इसलिए मैं चाहनी हूँ कि तुहाडी कोई फीस इदा की होनी चाहिए कि तुसी कोई बुराई मैनू दे के जाओ छड के जाओ इन्निया बुराइया जो तुसी अपने कोल इकट्ठे कर लोगे तो आप तंग हो जाओगे नहीं कुछ नहीं हुंदा कुछ नहीं हुंदा तो मैनू अच्छा लगता कोई ठीक हुंदा कोई हसदा मैनू अच्छा लगता अच्छे अच्छे लोगों की नॉलेज लैना मैनू बहुत पसंद है मेरे लिए मैं उन्होंने सब कुछ अर्पण करने लिए तैयार हाँ जो लोग ईमानदारी किसी इंसानियत नाल भला कर रहे हैं कुछ उन्होंने दे रहे हैं मैं मेरा सिर उन्होंने झुकता है। क्या बात है मेरा भी सिर झुकता है तुहाडी सोच दे लई ते बहुत धन्यवाद तुसी ए इन्ना समा जिहड़ा पब्लिक नूं कोई स्वार्थ नहीं मैनूं लगता कि तुहाडे मन दे विच कोई स्वार्थ नहीं सीगा तुसी पब्लिक दे लई इन्ना सोच के उन्होंने इत्थे बुलाया हर तरह का इंतजाम तुसी उन्होंने वास्ते किया हर तरह की सोच उन्होंने देने की कोशिश की जी उन्होंने उन्होंने उन्हों का भला हो जान लग्या फीस भी की मंगी कि एक बुराई इत्थे छड़ जाओ थोड़ा बहुत बहुत धन्यवाद तुसी मैं तो यही कहांगा जिउंदे वसदे रहो तो परमात्मा करे भी तुसी इसे तरह पब्लिक की सेवा च लगे रहो बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू सर। सो ये सन माता मनजीत कौर जी तुसी
बस सलाम ही किया जा सकता। बहुत वड्डी सोच है ते ये सोच जेकर घर घर च होवे हर घर का एक बंदा कहे भी मैनू एक बुराई दे दे ते किते बुराई रह ही नहीं सकती ना समाज च ना देश च ना वर विश्व च ना ब्रह्मांड दे विच। ते गुरु नानक देव जी की सोच भी यही सी हर पीर पैगंबर की सोच यही सी जिन्हें भी धरती के उत्ते आए ने उन्होंने मिलजुल के रहना सिखाया ते तंदुरुस्त समाज की हमेशा कामना की हैगी ते एहो कामना माता मनजीत कौर जी की है ते इस समाज नूं तंदुरुस्त बनाउण लई छोटा जिहा उपराला अज इत्थे कीता गया इत्थों निकल के जिहड़े जिहड़े लोग जो जो कुछ हासिल करनगे वह अगे जा के अपना ज्ञान नूं जदों वंडणगे वह मल्टीप्लाई हुंदा चला जाएगा ते मल्टीप्लाई हुंदा होया ज्ञान जिहड़ा वह एक ना एक दिन तो अपने टीचे ते पहुंचेगा ही जरूर। आपां डॉक्टर वरिंदर सिंह भुल्लर उहनां तों भी जाणदे हां कि हर जगह ते सैमीनार कीता खुशी उदों हुंदी है जदों स्रोता थोनू इत्थों सैमीनार सुणन तों बाद ਤੁਹਾਡੇ ਮਨ ਨੂੰ ਰੂਹ ਦੀ ਖੁਰਾਕ ਦੇ ਜਾਂਦਾ ਕੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੂਹ ਦੀ ਖੁਰਾਕ ਮਿਲੀ ਆਓ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ। ਉਹ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨੇ ਡਾਕਟਰ ਵਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਭੁੱਲਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸੈਮੀਨਾਰ ਹੁਣ ਤੱਕ ਲਗਾ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਵੀ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਵੀ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਨਿਊਜ਼ ਏਸ਼ੀਆ ਪੰਜਾਬੀ 'ਤੇ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਤਾ 2015 ਤੋਂ ਡਾਕਟਰ ਜੀ 2015 ਤੋਂ ਲਗਾਤਾਰ ਸੈਮੀਨਾਰ ਲਗਾਉਂਦੇ ਆਏ ਨੇ ਗਿਆਨ ਪਬਲਿਕ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਉਂਦੇ ਆਏ ਨੇ ਲੰਗਰ ਲੱਗਿਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਸੈਮੀਨਾਰ 'ਚ ਵੀ ਬੋਲਿਆ ਵੀ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦਾ ਜੀ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦਾ ਜੀ ਲੰਗਰ ਵਰਤਾਉਣ ਵਾਲਾ ਕਰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਜਿਹਨੂੰ ਲੋੜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹ ਹੱਥ ਅੱਗੇ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਜਿਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਤਾਂ ਹੱਥ ਅੱਗੇ ਜੋੜ ਦਿੰਦਾ ਅਤੇ ਇਹ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦਾ ਜੀ ਵਾਲਾ ਲੰਗਰ ਜਿਹੜਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਗਿਆਨ ਦਾ ਕਿ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਆਪਣਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਹੁੰਦਾ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਇਸ ਲੰਗਰ ਨੂੰ ਵਰਤਾਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਹੁਣ ਇਹ 2 ਮਿੰਟ ਲਈ ਫਾਰਗ ਹੋਏ ਨੇ ਅਤੇ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਰੱਖਦੇ ਨੇ ਡਾਕਟਰ ਤੁਹਾਡਾ ਨਿਊਜ਼ ਏਸ਼ੀਆ ਪੰਜਾਬੀ 'ਤੇ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਅੱਜ ਨਿਊਜ਼ ਏਸ਼ੀਆ ਪੰਜਾਬੀ ਔਰ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਤੁਸੀਂ ਗਿਆਨ ਦਾ ਲੰਗਰ ਵੰਡ ਚੁੱਕੇ ਹੋ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਇੱਥੋਂ ਦਾ ਤਜਰਬਾ ਤੁਹਾਡਾ ਉਹ ਕਿੱਦਾਂ ਰਿਹਾ ਕਿ ਪਬਲਿਕ ਜਿਹੜੀ ਮੈਨੂੰ ਮੈਂ ਜੋ ਦੇਖਿਆ ਬੜੀ ਇੱਕ ਮਨ ਇੱਕ ਚਿੱਤ ਹੋ ਕੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਸੁਣਿਆ ਹੈਗਾ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਔਰ ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਇੱਥੋਂ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਅਨੁਭਵ ਇਹ ਕਲੀਅਰ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਸਮਾਜ ਹੈ ਲੋਕ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਦੀ ਇਸ ਦਲਦਲ 'ਚੋਂ ਵਾਕਈ ਬਾਹਰ ਆਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਸਿਹਤ ਦੀ ਕਿਸੇ ਗੱਲ 'ਤੇ ਉੱਤੇ ਕਿਸੇ ਆਮ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਇੱਕ ਲੇ ਮੈਨ ਨੂੰ ਇੱਕ ਪਿੰਡ ਦੇ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ 3-3.5 ਘੰਟੇ ਨਹੀਂ ਬਿਠਾ ਸਕਦੇ ਠੀਕ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਸੁਣਨ ਦਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਹੁੰਦਾ ਖਾਸ ਕਰ ਇੰਟਲੈਕਚੁਅਲ ਗੱਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗਿਆਨ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਨਾ ਉਹਦਾ ਬ੍ਰੇਨ ਉਹਦੇ ਲਈ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਪਰ ਅਗਰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਅੱਛੀਆਂ ਲੱਗੀਆਂ ਪਸੰਦ ਆਈਆਂ ਉਹ 3-3.5 ਘੰਟੇ ਬੜੇ ਇਕਾਗਰਤਾ ਦੇ ਨਾਲ ਬੈਠੇ ਹਰ ਗੱਲ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਨਸਰ ਕੀਤਾ ਔਰ ਬੜੀ ਇਕਾਗਰਤਾ ਦੇ ਨਾਲ ਹਰ ਸ਼ਬਦ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਮਝਿਆ ਨੋਟ ਡਾਊਨ ਕੀਤਾ ਇਹ ਬਹੁਤ ਸਾਨੂੰ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਹੋਰ ਉਤਸ਼ਾਹ ਵਧਾ ਦਿੰਦਾ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਉੱਦਮ ਦੀ ਸ਼ਕਤੀ ਵਧਾ ਦਿੰਦਾ ਕਿ ਇਸ ਐਫਰਟਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਵਾਕਈ ਹੀ ਸਹੀ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜਿਹਦਾ ਅਸਰ ਲੋਕਾਂ 'ਤੇ ਜਾ ਵੀ ਰਿਹਾ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜੀਵਨ 'ਚ ਬਦਲਾਅ ਵੀ ਆ ਰਿਹਾ ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਹਰ ਸੈਮੀਨਾਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਸਮਝਾਉਣ ਦੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ੋਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਲੈਣੀ ਆ ਨਾ ਕਿ ਕਿਸੇ ਪਰਟੀਕੁਲਰ ਡਾਕਟਰ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਪ੍ਰਮੋਟ ਕਰਨਾ ਨਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਡਾਕਟਰ ਭੁੱਲਰ ਨੂੰ ਪ੍ਰਮੋਟ ਕਰਨਾ ਮੇਰਾ ਮੈਂ ਇਹ ਤਾਂ ਇੱਕ ਬੋਡੀ ਹੈ ਇਹਦਾ ਇੱਕ ਦਾਇਰਾ ਹੈ ਇਹਦੀ ਇੱਕ ਲਿਮਿਟ ਹੈ ਕਿਸੇ ਤੱਕ ਭੱਜ ਸਕਦੀ ਕਿਸੇ ਤੱਕ ਬੋਲ ਸਕਦੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਨਗਰ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਲਵੋ ਮੈਂ ਮੋਗਾ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਨੂੰ ਬਿਲੋਂਗ ਕਰਦਾ ਮੋਗਾ ਸ਼ਹਿਰ ਬਿਲੋਂਗ ਕਰਦਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਮੋਗਾ ਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਉੱਦਮੀ ਕਦਮ ਲੈ ਕੇ ਨਿਕਲਿਆ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਨਗਰ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਬਿਲੋਂਗ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਨਗਰ ਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵ ਲਈਏ ਕਦਮ ਉਠਾਈਏ ਆਪਦੇ ਨਗਰ ਲਈ ਔਰ ਆਪਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਲਈ ਔਰ ਆਪਣੇ ਸਰੀਰ ਲਈ ਤਾਂ ਆਈ ਥਿੰਕ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਹੀ ਬਹੁਤ ਜਲਦੀ ਆਪਣੇ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਤੋਂ ਔਰ ਇਹਦੀ ਗੁਲਾਮੀ ਦੀਆਂ ਜੰਜੀਰਾਂ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਮੁਕਤ ਕਰਵਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਲੇਕਿਨ ਐਫਰਟ ਸਭ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰੀ ਨਾਲ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ ਇਹ ਕੋਈ ਇਕੱਲੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਇਕੱਲੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਰੇਸ ਨਹੀਂ ਹੈ ਹਰ ਇਨਸਾਨ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਵੀ ਯੋਗਦਾਨ ਪਾ ਸਕਦੇ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ ਕੋਰਸਸ ਚਾਲੂ ਕੀਤੇ ਨੇ ਕਲਾਸਿਸ ਚਾਲੂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਤਾਂ ਜੋ ਸਾਹਮਣੇ ਵਾਲੇ ਐਕਸਕਿਊਜ਼ ਨਾ ਰਵੇ ਜੀ ਮੈਂ ਕਿਹੜਾ ਪੜ੍ਹਿਆ ਮੈਂ ਇਸੇ 'ਤੇ ਆ ਰਿਹਾ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਸੈਮੀਨਾਰ ਲਗਾ ਕੇ ਆਪਾਂ ਨੇ ਗੱਲ ਦੱਸਤੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਈ ਬੰਦਾ ਚਲਾ ਗਿਆ ਘਰ ਕੀ ਗੱਲ ਇੱਥੇ ਮੁੱਕ ਜਾਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਕੀ ਉਹ ਦੁਬਾਰਾ ਐਫਰਟ ਕਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਦੁਬਾਰਾ ਮਤਲਬ ਜਿੰਨਾ ਕੁ ਗਿਆਨ ਵੰਡਿਆ ਆਪਾਂ ਉੱਥੇ ਸੀਮਿਤ ਰਹਿ ਜਾਏਗਾ ਬੰਦਾ ਫਿਰ ਉਹ ਅੱਗੇ ਵਧਾਉਣਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਗਿਆਨ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਇਹ
साढ़े तीन घंटे का ज्ञान नहीं हो सकता जे आप सेहत की ज्ञान की करिए गल करिए साढ़े तीन घंटे नहीं समा सकता है। बहुत कम कर बहुत ज़्यादा सीखने की लड़ है। फिर अगे चल के किदा अगे कनैक्शन किदा जुड़ेगा? देखो की होंगे है कि जो एक फ्रैशर आता ना वो इस तरह होंगे खासकर हैल्थ में लैके इस तरह आता जिमें कोई पत्थर की चीज़ थोड़े सामने हूँ किसी पत्थर की चीज़ में तुम पानी दूंदा के नाल बदलना चाहते हो ज बदलाव लिया चाहते हो वो एक कॉन्सिस्टेंटली करन वाला एक एफर्ट होंगे। मीनस जो परसन एक बार अपनी इस तरह की संगत बैठता है ना तो वह कोई डॉक्टर नहीं बनता उहदे विच सब तो पहला ना उनका ध्यान उन्होंने गलतियां ते जांदा जिहड़ी वह कर रहा हुंदा। अच्छा गलतियां ते ध्यान जाने तो बाद भी वह कोई ये नहीं डिसीजन लैंदा कि मैं जी सब कुछ आ चीज़ा बदलतियां बट उहदे दिमाग में एक रैफरेंस आने शुरू हो जाते भी हाँ भावें मैं कर रहा पर मैं कर गलती रहा तो वह एक जी अवेयरनैस है वह भी एक अवेयरनैस का पार्ट है ना कि पहला तो उन्होंने पता ही नहीं कि गलत है हाँ वो अंदर बीज बोया गया। उस तो बाद वो वार वार जो इस तरह दियाँ किसी होर भी इस तरह के लाइक माइंडेड डॉक्टर्स भी सुनता है तो वह होर सुन की फिर क्रस्ट पैदा होगी। पहला इस तरह दियाँ न्यूज़ वो नहीं सुनता इस तरह दबर उन्होंने इंट्रस्ट नहीं दिदियाँ सी उस तो बाद इंट्रस्ट देन लग पी हाँ भी मैं उत्थे एक सैमीनार डॉक्टर साहब न सुनिया उन्होंने दसिया कि रोटी देना पानी नहीं पीना मैं जो वो बंद किया उदा मैं फरेवा ठीक हो गया वो एक हल्का चेंज वह कॉन्फिडेंस वधा जाता है। उस वक्त कहता हाँ नहीं ये जिन्हें भी डॉक्टर्स गल करते हैं इन्हों गलों से असर होंगे वो किस तो वो फिर वह होर ज़्यादा वार वार बदलाव लियाने तैयार करता है। और जो साल दो साल तीन साल इन इस तरह वीडियोज़ इस तरह सैमीनार इस तरह डॉक्टर्स जुड़िया रहा है फिर वो अपने अंदर भी काफ़ी वड्डा बदलाव लिया चुकया हों प्लस अपने परिवार से भी लिया एफर्ट शुरू कर देता तो कहने का मतलब ये कोई एक महीने या तीन नब्बे दिन दे 100% आने वाला बदलाव नहीं हों लेकिन शुरुआत जरूर हो जाती है जिन्हों वो तीन साल या पाँच साल के बहुत व्डे गैप देखता और जो तीन या पाँच साल बाद अपने आप को खड़ा महसूस करता है ना तो फिर उन्होंने याद आती है भी यार उदो तो इन्ना कुछ गलत करती सी सानू पता ही नहीं अज उन्होंने चीज़ों तो आजाद हो कि साडा शरीर जिहड़ा है वो पहले नालों हैल्दी है उम्र वध रही है लेकिन बॉडी हैल्दी हो रही है तो यह बदलाव फिर उन्होंने एक कॉन्फिडेंस तो कॉन्फिडेंस लैके आते हैं। सो वो एक शुरुआत होंदी है जब तक देखो हर चीज़ विचार ते शब्द ना साढ़े अंदर जाती है तो अगर तीन घंटे को साढ़े तीन घंटे किसी संगत को अटेंड करता तो उस कोई एक शब्द भी वो अंदर उतर गया तो जीवन बदलने लिए कोई दो तीन घंटे की संगत नहीं चाहिए होंगी दो तीन घंटे एक शब्द भी वो जीवन का हिस्सा बन गया तो बदलाव आ गया तो उ कोशिश है कि बहुत व्डिया सट्टा मारने वालों लेकिन थोड़ी थोड़ी सट के नाल एक बदलाव एक चेंज लियाइए। उस तो बाद हर इंसान के अंदर वक्री पावर होंगी है किसी चीज़ को सुनने की मनण की अलग अलग लोगों वो वेरिएशन है किसी थोड़ी किसी ज़्यादा अगर 50-100 लोग सुन रहे हैं वो अगर कोई एक या दो परिवार के भी क्रांतिकारी बदलाव आ गया तो जेडे भी नगर का होएगा उस नगर के भाग लग जाने। बिल्कुल तुम सट्टा की गल की है तो मैं एको गल कह दर्शकों भी यह कह कि सट्ट जी वी होंगी है वह तोड़ती है तो जेकर आप छोटिया छोटिया सट्टा की गल करिए तो तराश देती है तो यह जरा आप छोटी छोटी सट्ट मार रहे आप तराशण का काम कर रहे हैं तो जोड़ा तुम्हें क्या कि थोड़ा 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 गल चल रही है कि मैं अकेला ही चला था जा नहीं पे मंजिल मगर लोग साथ आते गए कारवा बनता गया आप कारवा बना तो बहुत जल्द जोड़ा है कारवा बन रहा काफ़ी लोग पिछे आने भी लग गए ने मैं देखिया आप जो शुरुआत की उदो बंदे अज बंद काफ़ी फर्क है कारवा लंबा होंगे चला जा रहा तुम खुश हो? बिल्कुल जी जो तुम कुछ ऊर्जा एनर्जी एफर्ट लगा तो वह रिजल्ट अच्छा होंगे तो उत्साह होर बढ़ जाता है तोड़े कदमों के होर रफ्तार आ जाती है और तोड़े अंदर होर शक्ति बढ़ जाती है तोड़ी इम्यूनिटी बढ़ जाती है बॉडी की ब्रेन की और फाइट करन दी हर चीज़ की इम्यूनिटी बढ़ जाती है और अच्छा लगता है कि परमेश्वर ने सानू इस काम लिए चुने और साढ़े राही इन हथा राही इन शब्दों राही इस जबान राही इन कदमों राही वो पता नहीं कितने कितने होर बदलाव लेके आएगा। अल्टीमेट ये होंगी तो परमेश्वर की उस परमात्मा की प्लैनिंग है जिदा तुसी एक हिस्सा बन जाते हो। बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब तुसी न्यूज़ एशिया पंजाबी के दर्शकों तक अपने विचार सांझे किए अपने मन की गल जी है सैमीनार तो बाद जो सैमीनार करके हटदा मन च की सोच होंदी है कि मैं कुछ दस्या इन्ना समा लाया उस तो बाद की सोच चल रही होंगी अब तुम दर्शकों के नाल भी सांझी कर दीजिए थोड़ा बहुत बहुत जी। थैंक यू जी और सारे दर्शकों का भी और इस सैमीनार के आए हुए सारे परिवारों का भी
और न्यूज़ एशिया पंजाबी का भी जिहड़े साडे इस एफर्ट्स नूं हज़ारां होर लखां घरां तक पहुँचा रहे हैं। अदरवाइज ये तो एक पिंड दे विच एफर्ट्स होया तो इस पिंड तो कोई अमेरिका च बह के भी देख रहा, कोई कनेडा च भी देख रहा, कोई बॉम्बे च भी देख रहा, कोई दिल्ली च भी देख रहा, कोई अमृतसर च भी देख रहा, कोई पटियाले च भी देख रहा होएगा। तो उन्होंने घर भी एक मैसेज गया कि रुके नहीं, लोग एफर्ट्स कॉन्टीन्यू जारी ने और इस 21वीं सदी के जिहड़ा कि ज्ञान का ज्ञान और विज्ञान का युग है। विज्ञान नूं अगर असी समझना है तो उसके लिए साडे कोल ज्ञान होना चाहिए और विज्ञान के दुष्ट प्रभाव तो बचना तो उसके लिए भी ज्ञान होना चाहिए। तो उस ज्ञान के लंगर के प्रचार लिए लगातार एफर्ट्स जारी ने, जिथे जिथे भी डिमांड है उसनूं असी नाल सारे के हैल्प लिए नाल और न्यूज़ एशिया पंजाबी भी ये अपना योगदान पा रहा है। ये न्यूज़ एशिया पंजाबी नूं बहुत बहुत मुबारक और थैंक्स सारे दर्शकों का इन्ना प्यार आशीर्वाद देने लिए बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब, बहुत धन्यवाद। और डॉक्टर साहब ने न्यूज़ एशिया पंजाबी का जिक्र किया है तो मैं अक्सर कहना हुन्ना, अज फिर एक बार वादा करदा कि जिथे इंसानियत की सेवा की गल होएगी, जिथे किसी तंदुरुस्त समाज की गल होएगी, जिथे तंदुरुस्त सोच की गल होएगी, उत्थे न्यूज़ एशिया पंजाबी सब तो अगे खड़ा होएगा। और वह ज्ञान का लंगर जिथे वंडिया जा रहा वो इन तिना चीज़ों के लिए एफर्ट्स कर रहा तो न्यूज़ एशिया पंजाबी अगे होके आएगा, आंदा रहा आएगा, आ रहा है। तो जब तक जान हैगी है एफर्ट इस तरह चलता रहेगा। उम्मीद करते हैं यह गलबात तुहानू पसंद आई होगी, जो पसंद आई है तो इस नूं वध-वध शेयर कर दिओ। तो यह ज्ञान का लंगर जिहड़ा ये इत्थे नहीं रुकना चाहिए, ये फलौंड पिंड दे विच नहीं रुकना चाहिए, यह घर घर पहुँचना चाहिए, ये मन दे विच जोत जगनी चाहिए है कि असी क्यों नहीं इस चीज़ नूं कर सकते। एक भाई साहब उरे बैठे सीगे कहिंदे मैं धूरी सैमीनार लवाउणा, डॉक्टर साहब नूं कहा उन्होंने कि धूरी भी सैमीनार लवाउणा। ये सोच निकलती है अंदरों, जदों इस तरह के विचार आपां सुणदे आं तां अंदरों बलबला उठदा कि मैं क्यों ना अपने शहर दे विच, मैं क्यों ना अपने नेड़े तेड़े दे लोकां नूं इस चीज़ नूं जानकारी देवां। बहुत सारे लोग दुखी बैठे ने, जेकर तुसीं भी ये शेयर करदे हो वीडियो नूं ते किसे मन दे अंदर भी ये चिंगारी फुटदी है कि ये गल घर घर तक पहुँचनी चाहिए है, तो असीं समझांगे कि इस वीडियो नूं बनाउण दा मकसद कामयाब रहा। साडे चैनल नूं सबसक्राइब करना ना भुल्यो। अगली बार फिर हाजिर होवांगे एक नवें मुद्दे एक नवें मेहमान के नाल। उदों तक मैनूं दिओ इजाजत, धन्यवाद।